बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह आज आपको दूध वाली बड़ी बकरी लेके आए आप दोस्तों के लिए। काफ़ी सारे दोस्त बोल रहे थे यार कोई दूध वाली बड़ी बकरी दिखाओ। माशाल्लाह 2 लीटर इसका दूध है माशाल्लाह, हवा ना देके गाय की तरह, ठीक है ना भाई। बड़ी बकरी माशाल्लाह, ये चेक करें दूध वाली बड़ी बकरी माशाल्लाह, ठीक है ना। चेक करें अबलक प्रिंट में आ रहे बड़े साइज में भाई। काफ़ी सारे दोस्त बोल रहे थे दूध वाली बकरी दिखाओ। और मज़े की बात है माशाल्लाह ये दोबारा क्रॉस हुई है, 1 महीने की लगी हुई है बकरी माशाल्लाह। ये चेक करें, ये देखें हवाना दिखा दूं आपको माशाल्लाह। ये पीछे से भी दिखा दूं, ये चेक करें माशाल्लाह भाई। 2 लीटर इसका दूध है माशाल्लाह, ठीक है ना भाई। ये चेक करें आप, ये दूसरी साइड आपको दिखा दूं माशाल्लाह। जुल्ला पे यार छोड़े, ये चला फिरा के आपको दिखा रहे हैं माशाल्लाह। ये देखें ये माशाल्लाह चला फिरा के दिखा रहे हैं दूध वाली बड़ी बकरी माशाल्लाह भाई। ये देखो खाना ने, ये चेक करें माशाल्लाह। इसका दूध दिखा दूं, ये देखें माशाल्लाह। हवाना देखें, ये देखें माशाल्लाह। ये हवाना भी दिखा दूं दोबारा से आपको, ठीक है भाई माशाल्लाह। ये चेक करें दूध के लिए बेस्ट चीज़ है। ये देखें ये चलता फिर तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह, बहुत ही बड़ी बकरी माशाल्लाह। ये देखें चला फिरा के दिखा रहे। और जिससे भी सौदा करो पहले वीडियो कॉल पे जानवर देखो, फिर जो ना पैसे भेजो, क्योंकि आजकल चल रहा है फ्रॉड। पहले मेरा नंबर नोट कर लो, 0348 16 72 821, 0348 16 72 821, ठीक है ना। और जो है ना दूसरा नंबर है 0331 63 458। ये चेक करें माशाल्लाह, ये चेक करें, ठीक है ना। 0331 63 458, ये चेक करें माशाल्लाह, ठीक है ना भाई। अक्ल पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबा दें ताकि आपको रोज़ की नई अच्छी वीडियो देखने को मिले। बड़ी बकरी मेरा फेस पर भी पेज बना है अजमल गोड फार्म के नाम से, उसको भी फॉलो करो माशाल्लाह। ये चेक करें, ठीक है ना। ये देखें हवाना भी देखें, ये देखें माशाल्लाह चला फिरा के आपको दिखा रहे हैं माशाल्लाह। ये देखें, ये देखें, ठीक है ना। वीडियो मेरी एंड तक देखें। दूध वाली बड़ी बकरी भाई माशाल्लाह, हवाना देखें गाय की तरह ही हकल है यार। ये चेक करें, ठीक है ना भाई माशाल्लाह।